अल्लाह ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में सबसे आला बनाकर भेजा है। इस जमीन को उनके लिए बिछाया गया है और आसमान को उनके लिए बुलंद किया गया है। उन्हें दुनिया में मौजूद तमाम इंसानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया, ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए वो रहमत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिसका मफहूम है जो मेरे रसूल की इताअत करेगा वो समझे वो मेरी इताअत कर रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई सादा जिंदगी गुजारा करते थे। अल्लाह ताला ने जमीन पर इंसानों के लिए बेशुमार नेमतें अता की, जिनमें बहुत सी जरूरियात जिंदगी, जिनमें खुराक, पानी, पनाका और खुदा की दीगर कुदरती तोहफे शामिल हैं। ग़िज़ा दुनिया में मौजूद हर इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है। अल्लाह ताला के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक ये थी कि जिस किस्म का खाना सामने आता उसे तनावुल फरमा लिया करते थे और ना ही किसी खास किस्म के खाने का एहतमाम फरमाते थे। हमारे रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करते थे उनके जायके और फ़वाइद की वजह से वो बहुत ज़्यादा उन्हें पसंद थे। आखिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करते थे, उनके क्या फ़वाइद थे, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही आपको ये भी बताया जाएगा कि आखिर क्या वजह थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी को खाना पसंद नहीं करते थे। क्या कलेजी खाना हलाल है या हराम? ये एक ऐसा सवाल है जो हम सभी लोगों के जहन में ये सुनकर कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे पसंद नहीं किया करते थे पैदा हो गया होगा। तो आइए आज इस वीडियो में हम आपको इन तमाम सवालात के जवाबात देने की कोशिश करते हैं। मगर मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले हम अपने तमाम लिसनर्स व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फ़वक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। नाज़रीन गिरामी, खजूर अहले अरब अमूमन खुराक के तौर पर इस्तेमाल किया करते थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की बड़ी तारीफ फरमाई, ख़ुसूसन अजवा खजूर की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर बहुत ज़्यादा पसंद थे और इसका बहुत इस्तेमाल फरमाते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स रोज़ाना सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा लिया करे उसे उस दिन जहर और जादू से कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। एक और जगह इरशाद है, अजवा जन्नत का फल है, इसमें जहर से शफा देने की तासीर मौजूद है। खजूर एक कुव्वी ग़िज़ा है, सब फलों में से सबसे ज़्यादा तवानाई बख्शती है और जिसमें इंसानी को जिस कदर हयातीन की ज़रूरत होती है इसी कदर खजूर में है। और खजूर जिस्म को फरबा करती है, साले खून पैदा करती है, सीना और फेफड़ों को कुव्वत बख्शने के लिए इससे बेहतर कोई ग़िज़ा नहीं है। इसी तरह रोगन जैतून भी बहुत फ़ायदेमंद है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोगन जैतून को बहुत पसंद फरमाया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी को रोगन जैतून से चौपड़ कर तनावुल फरमाया करते थे। कुरान में जैतून का जिक्र आया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जैतून का तेल खाओ और मालिश में इस्तेमाल करो, इसलिए कि वो मुबारक दरख्त से पैदा हुआ है। इसके फ़वाइद की बात करें तो जैतून का तेल दुनिया का वाहिद तेल है जो चर्बी में तब्दील नहीं होता। ये इमराज़ कल्ब और मोटापे से बचने के लिए इंतहाई मुफीद है। रोगन जैतून इस्तेमाल करने वाले अफराद दिल की बीमारियों से महफूज रहते हैं और जैतून जोड़ों और पट्ठों के दर्द, सांस की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल के मसाइल, ब्लड प्रेशर, गुर्दों के मराज, मोटापे और फालिज समेत मुख्तलिफ इमराज से इंसान को महफूज रखने की गैर मामूली सलाहियत रखता है। इसी तरह दूध हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा रही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध इस्तेमाल फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कोई चीज़ ऐसी नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम देती हो सवाए दूध के। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग गाय के दूध को अपने लिए लाजिम करार दे दो क्योंकि ये शफा बख्श है और इसका घी दवा है। हज़रत इंसान के लिए ये एक मुकम्मल ग़िज़ा है, इससे बेहतरीन ग़िज़ा शायद ही कोई हो। दूध में जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक तमाम अज्जा मौजूद हैं जिसमें जिस्म सेहतमंद रह सकता है और इसकी नशोनुमा सही हो सकती है। जिन इलाकों के लोग दूध इस्तेमाल करते हैं उनकी उम्रें ज़्यादा होती हैं। दोस्तों, इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद बहुत ज़्यादा पसंद था और इसका इस्तेमाल फरमाया करते थे।
हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहद को पसंद फरमाते थे। शहद की शिफा बख्शी का जिक्र कुरान में भी आया है और इसे मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज करार दिया गया है। इसके फ़वाइद की बात करें तो शहद के बारे में ये बात आम तयशुदा है कि ये बहुत से अमराज में मुफीद है और इसका इस्तेमाल जिस्म को अमराज से महफूज रखता है। तमाम तर काविशों के बावजूद अब तक शहद का मुतबादिल तलाश नहीं किया जा सका। शहद की एक खूबी इसके रस का जल्द असर करना भी है और कुदरती एंटीबायोटिक होना है। ये हल्क से नीचे उतरते ही खून में शामिल हो जाता है। नौज़ायदा बच्चे से लेकर जाँ बल्ब मरीज तक सबके लिए ग़िज़ा और दवा है। कद्दू हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद पसंद है और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से हदीस मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दावत में जौ की रोटी और कद्दू गोश्त का शोरबा पेश किया गया। मैंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप प्यारे के कनाले से कद्दू तलाश फरमा कर तनावुल फरमा रहे थे। मैं उस रोज़ के बाद हमेशा कद्दू को पसंद करने लगा। कद्दू की फ़वाइद की बात करें तो कद्दू एक सब्ज़ी है जो जायके में लजीज और तासीर में ज़ोद हज़म, सेहत बख्श और दिमागी सलाहियतों को बढ़ाने वाला है। कद्दू मुफर्रे, कल्ब, जिगर और एसाब के लिए मुफीद सब्ज़ी है। इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जौ की रोटी भी बेहद पसंद थी, सिरका भी बेहद पसंद था और गोश्त भी खा लिया करते थे। अंजीर भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में से एक है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंजीर जन्नत का फल है। अंजीर फल बुढ़ापे को रोकता है, यानी इस फल के खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। ये कमज़ोर और दुबले पतले लोगों के लिए नेमत समझा जाता है। माहिर तलब का कहना है कि रोज़ाना अंजीर खाने से मोटापे पर काबू पाया जा सकता है। अंगूर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद पसंद थे। अंगूर के बारे में हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगूर के गोशे इस तरह तनावुल फरमाते हुए देखा कि छोटा सा गोशा मुंह में लेकर दाने तोड़ते और तनकोर को खींचकर बाहर फेंक देते। इसके फ़वाइद की बात करें तो इसमें बहुत से फ़वाइद मौजूद हैं जो इंसान को मिलते हैं। अंगूर में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन ए, विटामिन सी, कैल्शियम और आयरन पाए जाते हैं जो इंसानी सेहत के लिए बहुत मुफीद होते हैं। ये हर उम्र की ख़वातीन की तवानाई की ज़रूरियात पूरी करता है। ये जिस्म में ताज़ा और मुस्फी खून पैदा करने का सबब भी बनता है। तो दोस्तों, हमने आपको उन चीज़ों के बारे में बताया, उन ग़िज़ाओं के बारे में बताया जिनके बेशुमार फ़वाइद हैं और उन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद भी फरमाया करते थे। अब आपको बताते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलेजी को आखिर पसंद क्यों नहीं किया करते थे। दोस्तों, हम ये तो जानते हैं कि दीन इस्लाम में हमें सफाई का बार बार हुक्म दिया गया है, उसकी तलकीन की गई है। इसी तरह जब इंसान कलेजी खाता है तो उसके खाने के बाद इंसान के मुंह से एक बदबू आती है, जो बदबू दूसरों के लिए मुश्किलात का बायस बनती है। इसी बदबू की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे खाना पसंद नहीं किया करते थे। यहाँ पर यह बात आप पर वाज़े कर देना चाहते हैं कि कलेजी खाना हराम नहीं है, ये हम पर हलाल की गई है, लेकिन इसके खाने के बाद मुंह से बदबू आती है, जिसकी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे तनावुल करना पसंद नहीं फरमाते थे। और इसी वजह से कहा जाता है कि कलेजी को ना ही खाया जाए तो बेहतर है, क्योंकि उसके खाने के बाद जब आप बदबू आपके मुंह से आती है तो आपके इर्द गिर्द बैठे लोगों को तकलीफ पहुंचती है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कच्चा प्याज और लहसुन भी नहीं खाया करते थे। कहा जाता है कि कच्चा प्याज नहीं खाना चाहिए, उसको भी पकाकर खा लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं है। यहाँ पर एक बार फिर वाज़े कर देना चाहते हैं कि ये हलाल है, लेकिन इसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने में पसंद नहीं किया करते थे। उम्मीद करते हैं कि आज की ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस जो वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। इस वीडियो में कमेंट करके अपनी राय और तजवीज़ भी हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि आप इस वीडियो में कमेंट करके हमें ये भी बता सकते हैं कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। कोई ऐसा टॉपिक जिसके बारे में आप चाहते हैं कि हम वीडियो बनाएं तो फौरी तौर पर कमेंट सेक्शन में जाकर हमारी टीम के साथ उस टॉपिक को शेयर कीजिए। हमारी टीम उस टॉपिक को देखेगी, उस पर रिसर्च करेगी और रिसर्च करने के बाद एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाकर आपके साथ ज़रूर शेयर की जाएगी। दोस्तों, अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाज़त। इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए हमारा चैनल
اللہ حافظ.